जब सजुग आता है तो नियम ऐसे ही होते हैं अपने आप लोग छोड़ देते हैं कहना नहीं पड़ता ईमान की तरफ ले आने को लोगों को बेईमानी के लिए प्रेरणा अगर छोड़ दें तो अपने आप आ जाते हैं ये तो घर वापसी है सबकी तो कि किसी को क्या आपत्ति है हर किसी हर कोई ये कहता है मैं किसी के दबाव में हूँ हर किसी को ऐतराज है मेरे ऊपर कोई दबाव है जब तो किसी पे किसी का दबाव रहेगा ही नहीं सबका बोझ हल्का हो जाएगा तो आपत्ति किसे होगी इस धर्म से उसे सारे अपने लगेंगे उन सबको भी वो अपना लगेगा कहा चिंता के लिए जगह है यहाँ लेकिन सब कुछ करने से होगा प्रचार से हो जाए यही प्रचार करना चाहिए था संतों ने इसका प्रचार हुआ ही नहीं क्योंकि वो अंदर से कुछ और थे मुंह में कुछ और था या ज्ञान की कमी थी कुछ भी हो कोई मुश्किल बात नहीं है इसका प्रचार ईमानदारी का प्रचार मुश्किल नहीं है बेईमानी का मुश्किल है बेईमानी के प्रचार में आगे जाके मैं कहाँ पकड़ा जाऊंगा ध्यान रख के करना पड़ता है थोड़ी बुद्धि वाले जल्दी पकड़े जाते हैं मंद बुद्धि का धर्म जल्दी पकड़ा जाता है चलता नहीं है। लेकिन उसे भी उससे ज्यादा बुद्धि कहीं पकड़ता है उसे नीचे वाली बुद्धि कहीं उसे भी नहीं पकड़ता है। ऐसा ही था सब कुछ गड़बड़ जो आज है जब कबीर का जन्म हुआ ऐसा माहौल था आज कबीर की वाणी है लेकिन अर्थ और दे दिए गए गुरबाणी है लेकिन प्रचार कुछ उसके नाम पे ही प्रचार और है ये लोग कौन है जो ऐसा कर रहे हैं ये नहीं चाहते कि वेद धर्म ये विरोधी है मनमर्जी का धर्म प्रचारने के इच्छुक लोग हैं अपनी इज्जत जो चाहते हैं मेरी इज्जत हो मुझे संत कहा जाए मैं बड़ा हूँ मेरी ज्यादा लोग मानता करें उन्हें संसारी इज्जत की भूख है बोले के डूब गई न संसारी बढ़ियाई इसलिए गुरबाणी के दुनिया किया बढ़िया दुनिया किया बढ़ियाईया अग्नि सेती जवल ਇਹ ਜੋ ਵਡਿਆਈ ਕੀ ਭੂਖ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਤੇ ਜਾਲ ਦੇ ਆਗ ਮੈਂ ਤੂੰ ਕੋ ਕੈਸੇ ਛੋੜ ਦੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਗਈ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਮੀ ਹੈ ਡੁੱਬ ਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਧਰਮ ਡੁੱਬਦੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆਂ ਡੁੱਬਦੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆਂ ਲੇਕਿਨ ਅਹੰਕਾਰ ਜੋ ਹੈ वो टस से मस नहीं होता है, खड़े हैं सबको पता है नहीं बोलते या फिर शर्म महसूस करते हैं बोलने में कल क्या करे आज कैसे कहेंगे हमें तो ज्ञान नहीं था छोटे कैसे बन जाए हैं बड़े बन गए बड़े कहा के छोटे कहाना बहुत ही मुश्किल है राजा बढ़ के दास बनना बहुत ही मुश्किल है दास कहाना बहुत ही मुश्किल है गुरु कहा में तो उसे जो अहंकार है उसको शक्ति मिलती है उसके अहंकार को शक्ति जिस बात से मिलती है उससे वो खुश है वो जो शब्द उसे बड़ा माने बड़ा कहे उसकी बड़ियाई करें उस करें उसकी खुराक है उसमें इनकी संत होगी लीडरों की जिस आदमी की यह खुराक है वो तप से राज तक पहुंचा अब नरक में जाएगा जाएगा उसको कहा तपो राज, राजो नरक निचान की तरफ को जा रही है बुद्धि उसकी अहंकार बढ़ता जा रहा है अहंकार शक्तिशाली होता जा रहा है सत्य का विरोधी होता जा रहा है निचान की तरफ को जा रहा है डाउनफॉल की तरफ को जा रहा है सत्य के जो खिलाफ धड़ा है पाप धड़ा है उसका लीडर बन गया पहले तो सपाही था अब वो फौजदार बन गया ना कब छोड़ेगा इस अंकार को कब कमजोर करेगा इस अंकार को कितनी देर में होगा ये अंकार का नहीं तो यही रहेगा नाल विरोध है सत्य से नाम से इसका विरोध है अंकार का वो शक्तिशाली जो बना लिया राज करेगा खालसा कह कह के वो माफ नहीं होगा नीचता बना दी उसने नीच बुद्धि कर दी अब यही है कि तुम्हें सत्ता ही ना बहुत कई जन्मों तक जैसे पहले नीची जातों को कहा था कि नीचे ने सत्ता में ना आ जाए ऐसे करूण बनेंगे और क्या वो भी तुम्हारे भले का ही बात है दुख मिलेगा दारू तो हम कहा ठीक हो सजा नहीं देते वो दारू देते हैं वो भी कैसे हम घर निकाल दें गन्ने में रस होता है जब तक गन्ने को पीड़ नहीं देते ना रस नहीं बाहर आता नींबू रस होता है नींबू को रस कैसे बाहर निकलता है ਸਰਸੋਂ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਹੁੰਦਾ ਕੈਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਤੇਲੋਂ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਹੁੰਦਾ ਕੈਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਤੇਲੋਂ ਕੀ ਮਿਸਾਲ دی ਹੈ ਤਿਲ ਪੀੜੇ ਘਾਣੇ ਇਜ਼ਰਾਇਲ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਹਮਕਾਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਪੀੜੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਤਿਲ ਪੀੜੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ दुखी तो होंगे या पीड़े जाएंगे दुख तो होगा ही दुख वो बाहर नहीं निकलता अलग नहीं होता हम प्रक्रिया है कैसे वो आदमी को सुधारता है परमेश्वर कैसे ये बिगड़ता बिगड़ता अपनी मर्जी से बिगड़े अपनी मर्जी से ये अपनी बुद्धि से नीचे रहे अपनी बुद्धि से इसकी अपनी बुद्धि ही इसकी दुश्मन है क्यों क्योंकि ये विवेक बुद्धि का दुश्मन है असल बुद्धि का दुश्मन है जो असल बुद्धि की दुश्मन है बुद्ध वो तुम्हारी तो हुई है नेगेटिव सोच है वो डिफेक्टिव है बहुत ज्यादा यहाँ वहाँ बुरी तो, तो लोग पर लोग में दोनों जगह बुरी थी